देखिए जो है आपका डंपर जो है क्लोज मोड में है, क्लोज मोड, ठीक है। तो इसे ओपन करना है, तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मॉडल नंबर वगैरह दिया हुआ है, एक बार देखिए मॉडल नंबर दिया हुआ है, देख लीजिए यहाँ पर LM230 ASR, ये देख लीजिए। और ऐसी 100 से 240 वोल्ट तक 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज। और यहाँ पर देखिए 4.0 वोल्ट एम्पियर 2.0 वाट का। और यहाँ पर ये जरूर ये देख लीजिए और ये ज़रूर देख लीजिए YDC 0 to 10 वोल्ट और UDC 2 10 वोल्ट। Y जो है ये आपका कंट्रोल के लिए, ऑटोमेशन सिस्टम के लिए, और U जो है ये फीडबैक के लिए। यानी कि जब तक इसमें कंट्रोल नहीं देगा तो ये ओपन नहीं होगा और फीडबैक उसका बताएगा UDC में। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर इसका लोगो दिया हुआ है। Y में आपका 0 to 10 वोल्ट देना है, यानी कि 3 नंबर में 0 to 10 वोल्ट वाला जो केबल आएगा BMS सिस्टम से, यानी ऑटोमेशन पैनल से आएगा, इसमें कनेक्शन होगा। U जो है आपका फीडबैक, यानी कि यहाँ का स्टेटस बताएगा, जितना आप कंट्रोल दीजिएगा उतना फीडबैक बताएगा। उसके बाद जो है VCC और यानी कि 1 और 2 जो है ये प्लस है और ये माइनस है, ये ध्यान रख लीजिएगा। 24 वोल्ट का ये ध्यान रख लीजिए, 24 वोल्ट का प्लस और माइनस ये है, और ये कंट्रोल है 0 to 10 वोल्ट, ये फीडबैक है 0 to 10 वोल्ट, ठीक है। बेलिमो मॉडल नंबर लिख दिया है, ये स्विट्ज़रलैंड वाला मॉडल रहता है, ठीक है, हिंदी का। और उसके बाद जो है आप मैनुअली यहाँ ऑपरेट कर सकते हैं 230 से। अभी जैसे ये आपका क्लोज मोड में है, ठीक है, ये क्लोज है, तो इसे अभी ओपन करना। तो ओपन कैसे करेंगे, तो हमारे पास अभी तो 0 to 10 वोल्ट नहीं है, 24 वोल्ट भी नहीं है, लेकिन जो है 230 वोल्ट का है। तो अभी इसको मैं 230 में कनेक्शन करते हैं तो ये ओपन होगा, ठीक है। तो कनेक्शन करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ देख लीजिए पावर किस में आ रहा है, ये देख लीजिए पावर इसमें आ रहा है, ठीक है। तो पावर इसमें है, तो इसमें पावर आ रहा है, तो आपका जो रेड वाला केबल है ये पावर में देना है, और ब्लू वाला केबल है ये न्यूट्रल में देना है, ठीक है। तो अभी जैसे कनेक्शन कर दिया गया है, ठीक है। तो देख लीजिए हल्का हल्का साउंड आ रहा है और ये आपका रोटेट हो रहा है, ठीक है। एकदम हल्का साउंड आ रहा है, देख लीजिए, पता नहीं चलेगा, लेकिन ये आपका ओपन हो रहा है। धीरे धीरे ये काम करता है, एकदम आपका हाई स्पीड में ये काम नहीं करेगा, धीरे धीरे। और ये भी देख लीजिए थोड़ा सा ओपन हो रहा है, ठीक है। तो धीरे धीरे आपका ओपन हो रहा है, ठीक है, ये देख लीजिए ये ओपन हो रहा है धीरे धीरे। तो अभी पूरा क्लोज ये ओपन हो गया ना, पूरा ओपन हो गया। अभी पावर निकाल दो तो पावर निकाल दिया, लेकिन ये क्लोज नहीं होगा, ठीक है। पावर निकाल दिया तो क्लोज होना चाहिए, क्लोज नहीं हुआ, ठीक है। क्लोज कैसे होगा ये आइडेंटिफाई करना मुश्किल है HVAC लोगों को या बाकी जो टेक्नीशियन है। तो क्लोज होने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें मैनुअल सेटिंग करना पड़ेगा। मैनुअल सेटिंग आपका जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, मैनुअल सेटिंग, ये जो है आपका 1 नंबर है, पावर देंगे तो ये आपका ओपन हो रहा है, ठीक है। अब इसको क्लोज करना है तो इधर ऊपर वाला मोड में किया। अब इसमें जब पावर देंगे, अभी जैसे इसमें पावर देंगे तो फिर क्लोज होगा, ठीक है। तो अभी मैं फिर पावर देता हूँ तो आपका ये क्लोज मोड में आएगा, ठीक है। अभी ये क्लोज होगा, ठीक है, धीरे धीरे। आप फिर यहाँ पर साउंड आएगा आपको हल्का, देख लीजिए ये आपका क्लोज हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। देख लीजिए मोड़ गया आधा, ठीक है, क्लोज होगा धीरे धीरे। तो अभी 20 तक आ गया, ठीक है। धीरे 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 बंद होगा, ये भी आपका धीरे धीरे बंद हो रहा है, ठीक है, देख लीजिए ये धीरे धीरे बंद होगा आपका। तो देख लीजिए पूरा अभी लगभग थोड़ा सा बाकी है क्लोज होने के लिए, क्लोज हो गया, ठीक है। तो ओपन क्लोज आपको मैनुअल स्विच के द्वारा करना है तो इस तरीके से कर सकते हैं, या यदि आपका थर्मोस्टेट द्वारा कर सकते हैं तो उसमें भी हो सकता है। टू टाइप का, उसमें 2 टाइप का स्विच आपका लगा हुआ रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपको ये सिस्टम जरूर लगाना होगा मैनुअली आके। ये आपका सिलेक्टर जो दिया हुआ है ये ओपन और क्लोज का, इसे रोटेट करना पड़ेगा। और ऑटो में करने के लिए यहाँ पर 1 2 3 5 Y कंट्रोल U फीडबैक, और VCC 24 वोल्ट पावर, और T उल्टा है, ये जो है 0 वोल्ट का